हेलो नमस्कार दोस्तों। मैं आज आपको दिखाऊंगा कि आर्क वेल्डिंग जो है मशीन, एक बार मशीन दिखा दो सर। ये जो मशीन है इसके अंदर की जो सेटिंग है, क्या है इसकी सेटिंग, तो हम आज ये जानेंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। जो फर्स्ट है हमारी एमसीबी, मैंने आपको पहले वीडियो बताई थी कि ये एमसीबी है हमारी। ये जो वायर गई है सर, एक बार वायर दिखाओ आप। ये जो वायर गई हमारी अंदर गई है मशीन में, तो ये कैसे सेटअप है ये देखेंगे। आपको मैं खोल के दिखाता हूँ। ये सर, ये हमारी वाल्व है, ये वाल्व लगे होते हैं, इसको हम साइड में रख देते हैं। आपको मैं दिखाता हूँ खोल के। ये जो आप देख रहे हैं दोस्तों, ये हमारी जो केबल आई है, मेन सप्लाई की केबल आई है, इस साइड हमारी प्राइमरी होती है। प्राइमरी सेटअप इस साइड होता है दोस्तों। ये सारे आप वायर देख रहे हैं, और ये होती है सेकेंडरी। और बीच में दोस्तों ये जो 440 वोल्ट यहाँ से लेती है, और बीच में एक ईएमएफ होता है जिसे बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। ठीक है, इसके बाद इस साइड आती है हमारी करंट आती है जो 300, जो आपने देखा होगा, ये लास्ट यहाँ पे 300 है। ये 300 पावर सप्लाई करती है, और इसमें बहुत सारे आप ये देख रहे हैं। अगर हमें जिस भी करंट पे चाहिए होगा, तो मैंने आपको पहले वीडियो बता रखी है कि अगर आपको चाहिए होगा 130 का करंट, तो आप अर्थ क्लैंप इस साइड लगाएं, अर्थ क्लैंप इसमें लगाएं 130 वाली लाइन में, और इलेक्ट्रोड होल्डर को इसमें लगाएं। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह हमारी जो सप्लाई है आपको पूरी मिलेगी। ठीक है दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसे लगी ये हमें ज़रूर बताएं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।